खाली फीमेल। तो मेरा इसका मेल मर गया, इसलिए मैं आपको दे रहा हूँ। तो ये देखो ओविल कलर है। तो अभी ये क्योंकि बॉक्स में जा रही है ना, अकेली है क्योंकि मेल मर गया ना, तो उसके बाद अकेली है। तो अभी मुझे काटने को दौड़ती है क्योंकि हाथ नहीं लगाने देती। तो दूसरी तो सिमी टेम है ना, वो 25 माह की है, वो आपके गाड़ी ब्रीड करेगी क्योंकि इसने मेरे कार्ड की हैच किए हुए हैं, ठीक है ना। तो ये केली फीमेल है जो, तो देख ले। इसकी टेल भी बहुत खूबसूरत, कलर जो है ना ओवल कलर का है। इसका कलर दूसरी की तरह ग्रीन नहीं है, उसका ग्रीन है, इसका